Virendra, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा, या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। और आपको रिंगटोन पसंद आई है या अगर आप ये तक उनका रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इतने जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है उसे भी ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, तो उसका कुछ फ़ायदा रहता है कि जब वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। यानी कि अगर मैं इसका जो खाता बताऊँ तो आपको पता चल जाता है कि